किसान और एक तोता रेलवे ट्रैक के किनारे एक अमरूद का पौधा लगाते हैं। किसान रोज उसे पानी देता है और तोता उसकी देखभाल करता है। कुछ महीनों में वह पेड़ बड़ा होकर हरे हरे अमरूदों से लद जाता है। किसान फलों को तोड़कर शहर के बाजार में बेचने निकल जाता है। इधर तोता पेड़ की रखवाली में लगा रहता है। अचानक एक ट्रक पटरी से फिसलकर पेड़ से टकरा जाता है और पेड़ गिर जाता है।